अस्सलामुअलैकुम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि इस वक्त पाकिस्तान में शदीद तरीन गर्मी चल रही है और स्पिनर का इतना यूज़ नहीं होता, तो जिसकी वजह से इसकी जो स्पिनर की कीमत है वो भी काफ़ी गिरी हुई हैं। तो हमने हायर कंपनी से एक सेट मंगवाया है जिसमें 8 kg की हायर की वॉशिंग मशीन है जिसकी 10 ईयर ब्रांड वारंटी है, और उसके साथ हमारे पास हायर का स्पिन है जिसकी कैपेसिटी 6 kg है और उसकी भी 10 ईयर्स ब्रांड वारंटी है। तो इस वक्त इनके रेट हैं वो काफ़ी गिरे हुए हैं, और अगर आप ये चीज़ लेना चाहें तो आपको सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन से भी इसका रेट जो टोटल होगा वो भी कम लगेगा। और दूसरी बात ये है कि आप स्पिनर को अलग से यूज़ कर सकते हैं, ये जो स्पेस है वो भी काफ़ी कम ऑक्यूपाई करेंगे। और उसके अलावा ये है कि आप सर्दियों में सिर्फ स्पिनर को यूज़ करें और जो जब पूरा साल आप वॉशिंग मशीन को यूज़ करें। तो इंतहाई बेस्ट प्रोडक्ट है। हासिल करने के लिए हमारा जो फ़ोन नंबर है वो है 0309 9228240।